राष्ट्रपति विलियम सामोई रूटो ने कहा कि दोनों देश आपसी व्यापार और सहयोग बढ़ाने पर लगातार प्रयास कर रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि केन्या में योग और आयुर्वेद की लोकप्रियता बढ़ी है। सबसे गंभीर चुनौती है। इस संबंध में हमने काउंटर टेररिज्म के क्षेत्र में आपसी सहयोग को बढ़ाने का निर्णय लिया है। फ्रेंड्स, केन्या को अपना दूसरा घर मानने वाले लगभग 80,000 भारतीय मूल के लोग हमारे संबंधों की सबसे बड़ी ताकत है। उनकी देखरेख के लिए केन्या से मिल रहे सहयोग के लिए मैं राष्ट्रपति रूटो का व्यक्तिगत रूप से आभार व्यक्त करता हूं। आज किए जा रहे कल्चरल एक्सचेंज एग्रीमेंट से हमारी आपसी नजदीकियां और बढ़ेगी। केन्या के लॉन्ग डिस्टेंस और मैराथन रनर्स विश्व विख्यात है। उसी तरह क्रिकेट भी दोनों देशों में लोकप्रिय है। Of my delegation and I to thank my brother Prime Minister Modi for inviting me and for the excellent reception that we have received and hospitality extended to us while in this beautiful city of Delhi. I confirm we have had an extensive conversation and engagement on all the issues that are of mutual significance and importance between our two countries.